भारत की अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा उद्योगों पर निर्भर है। उद्योगों में विभिन्न प्रकार के कार्य किए जाते हैं। इनमें वेल्डिंग एक महत्वपूर्ण कार्य है। वेल्डिंग का कार्य बड़े छोटे सभी उद्योगों में किया जाता है। वेल्डिंग विभिन्न प्रकार की होती है। गैस वेल्डिंग, आर्क वेल्डिंग, रेजिस्टेंस वेल्डिंग आदि। वेल्डिंग का कार्य करने वाले कामगारों को विभिन्न व्यावसायिक खतरों का सामना करना पड़ता है। जहरीली गैस, धातुओं का धुआं, अल्ट्रावायलेट किरणें, इंफ्रारेड किरणें, बिजली के झटके, अत्यधिक गर्मी तथा शोर हमारे लिए हानिकारक हैं। वेल्डिंग के कार्य में 2 प्रकार की जहरीली गैसेस निकलती हैं। कामगारों के फेफड़ों पर असर डालने वाली पल्मोनरी गैसेस जैसे कि ओजोन, नाइट्रोजन ऑक्साइड, फॉस्जीन तथा फॉस्फीन। कामगारों के खून में ऑक्सीजन को मिलने से रोकने वाली नॉन पल्मोनरी गैसेस जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड तथा कार्बन मोनोऑक्साइड। वेल्डिंग से जिंक, लेड, निकेल, क्रोमियम, एल्यूमिनियम आदि धातुओं के घातक कण निकलते हैं। हमारे कामगारों को वेल्डिंग से निकलने वाले धुएं तथा जहरीली गैसों के कारण अनेक प्रकार की बीमारियां जैसे फेफड़ों में सूजन आना, द्रव का भर जाना, फेफड़ों का लचीलापन कम होना, सांस लेने में दिक्कत होना, दम घुटना तथा खांसी आदि का सामना करना पड़ता है। वेल्डिंग से निकलने वाली किरणें हमारी आंखों के लिए घातक हैं। वेल्डिंग के कुप्रभाव से बचने के लिए सुरक्षित कार्य प्रणाली को समझना जरूरी है। ठहरिए, क्या आपने वर्क परमिट लिया है? ध्यान रहे, वेल्डिंग शुरू करने से पहले हमें उचित वर्क परमिट लेना तथा उसमें बताए गए निर्देशों का पालन करना चाहिए। आग बुझाने के पुख्ता इंतजाम कर लिए हैं? क्या आपने सभी उपकरणों की जांच कर ली है? ध्यान रहे, असुरक्षित उपकरण दुर्घटना का कारण बन सकते हैं। गैस वेल्डिंग शुरू करने से पहले सुनिश्चित करें कि गैस सिलेंडर, हॉस पाइप, वेल्डिंग टॉर्च तथा फ्रिक्शन लाइटर सही हालत में है। टॉर्च जलाने के लिए फ्रिक्शन लाइटर का ही इस्तेमाल करें। गैस सिलेंडर का भंडारण सुरक्षित कार्य प्रणाली के अनुसार ही करें। सिलेंडर हमेशा सही अवस्था में सूखे एवं हवादार स्थान पर रखें। ज्वलनशील सिलेंडरों को अग्नि स्रोतों तथा ऑक्सीजन सिलेंडर से दूर रखें।
सिलेंडरों को ले जाने के लिए उचित ट्रॉली का प्रयोग करें। सिलेंडरों का नंबर, निशान, रंग आदि न बदलें। उचित रंग तथा उचित लंबाई के हॉस पाइप का ही प्रयोग करें। उचित रेगुलेटर का ही इस्तेमाल करें। सिलेंडर रेगुलेटर के नट बोल्ट पर कभी भी ग्रीस न लगाएं। ध्यान रहे, कार्य पूरा होने पर गैस सिलेंडर का वाल्व बंद करके बची हुई गैस निकाल दें। बैकफायर रोकने के लिए वेल्डिंग टॉर्च के साथ फ्लैश बैक अरेस्टर तथा सिलेंडर में नॉन रिटर्न वाल्व का प्रयोग अवश्य करें। ठहरिए, क्या आपको आर्क वेल्डिंग की सुरक्षित कार्य प्रणाली की जानकारी है? वेल्डिंग केबल को बिजली की केबल से हमेशा अलग रखें। क्या आपकी वेल्डिंग केबल कटी हुई या खराब तो नहीं है? ध्यान रहे, वेल्डिंग करने की जगह गीली तो नहीं है। क्या आपका इलेक्ट्रोड होल्डर पूरी तरह से इंसुलेटेड है? कभी भी वेल्डिंग केबल को अपने शरीर पर लपेटकर काम न करें। ध्यान रहे, वेल्डिंग मशीन में अर्थिंग होना जरूरी है। कभी भी गर्म होल्डर को पानी में न डुबोएं। सावधान, आपकी वेल्डिंग केबल पर कहीं चिंगारी तो नहीं गिर रही है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग शुरू करने से पहले सुरक्षित कार्य प्रणाली की जानकारी होना जरूरी है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग करते समय इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन का विशेष ध्यान रखें। सावधान, गर्म इलेक्ट्रोड तथा स्पार्क से अपने शरीर को बचाएं। ध्यान रहे, वेल्डिंग कार्य के लिए उपयुक्त एवं सुरक्षित कपड़ों को ही पहने। व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण जैसे कि फेस शील्ड, वेल्डिंग चश्मा, दस्ताने, एप्रन तथा सुरक्षा जूतों का प्रयोग बताए गए तरीके से ही करें। सावधान, कभी भी ज्वलनशील पदार्थों तथा गैस आदि के वातावरण में वेल्डिंग न करें। वेल्डिंग हमेशा हवादार जगह पर ही करें तथा लोकल वेंटिलेशन का इंतजाम करें। साथी कामगारों की सुरक्षा के लिए वेल्डिंग कर्टन का उपयोग करें। वेल्डिंग एक महत्वपूर्ण एवं उपयोगी कार्य है। इसके घातक प्रभावों से स्वयं तथा साथी कामगारों की सुरक्षा करें। जीवन अनमोल है, इसकी रक्षा करें।